दबाओ, टेप निकाल दो। चल रही है एमसीपी। अभी इसका यहीं से रीसेट हो जाएगा ना? रीसेट करने के बाद पैनल पे एक बार नहीं, यहीं पे होगा रीसेट। अभी दिखाता हूँ। बहुत सारा एमसीपी खराब हो गया है। खराब नहीं, सही है, देखो। रुक जाओ। रीसेट हो गया पहले यहीं से। पहले यहाँ देखो, तो उधर नहीं, पहले यहाँ। रुक जाओ।